एवरीवन, वेलकम टू DG1। मैं ब्रिजेश सिंह। आज हम बात करेंगे वॉशिंग मशीन के बारे में। वॉशिंग मशीन में जनरली दो टाइप का आता है, एक आता है नॉन हीटर के साथ, एक आता है आपका हीटर के साथ। जनरली हीटर का यूज क्या होता है कि गर्म पानी का ऑप्शन जो होता है, इसमें हम क्या करते हैं, जैसे ब्लैंकेट वगैरह रहता है, पीला कवर रहता है, हम लोग महीने में एक बार या दो बार वॉश करते हैं। तो जो ज़्यादा गंदे हो जाते हैं, जिसकी वजह से हम गर्म पानी का ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं, जिससे क्या होता है कि डर्ट लूज हो जाता है, वॉश क्वालिटी बेटर मिलता है। अब इसमें क्या रहता है, जैसे बच्चे का कपड़ा हुआ, पेशेंट के कपड़े होते हैं, हम लोग को हाइजीन वॉश चाहिए रहता है। उसके लिए हम लोग इसमें सोक करते हैं गर्म पानी में। गर्म पानी में सोक करने से क्या होता है कि हम लोग को हाइजीन वॉश मिलता है, जिससे 100% बैक्टीरिया फ्री हो जाता है, जिससे वॉश क्वालिटी भी आपको बेटर मिलता है और डिटर्जेंट भी अच्छे से डिजॉल्व होता है। थैंक यू।